वो जो है वो जो भीड़ा क्या भीड़ है अगर भीड़ा आया तो उसको भूल जानी है और जो साइड में कास्ट जो का खुलने जा आज ठीक को आज पर ढाके इधर पे बाहर हो भैया का गमोवार साथ में बोलेगा तो फिर तो पकड़ा भी नहीं रहेगा भी देखिए नहीं जब बीच में लगा है तो स्पीड का थोड़ा चिकन चिकन सबों की खाने चाहिए तगड़ा यार दाल भात सबों की बना दिया